दोस्तों, वेला पल्सर एक न्यूट्रॉन सितारा है जो एक बड़े सितारे के ढह जाने के बाद बना है। ये पृथ्वी से करीब 1000 लाइट ईयर्स दूर है और इसका व्यास 12 मील का है। ये अपनी धुरी पे 11 बार प्रति सेकंड घूमता है, जो कि एक हेलीकॉप्टर के रोटर से भी तेज है। आइए हम इसकी आवाज सुनते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ। नमस्कार।